अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अल जन्नत इलेक्ट्रॉनिक्स जड़ावाला। कैनवुड की इन्वर्टर फ्रिज आ गई है, 110 वोल्टेज पे स्टार्ट होगी, 12 ईयर कंप्रेसर वारंटी में है, 60% एनर्जी एफिशिएंट है। ये इसका फ्रीज़र बहुत अच्छे साइज़ में है, कूल बैंक के साथ है। फ्रीज़र एलईडी लाइट है इसके अंदर लगी हुई। बॉटम पे इसकी जो गैस किट है, जो रबड़ है वो रिमूवेबल है। इसको उतार के आप वॉश करके दोबारा लगा सकते हैं। 20x की फिक्स ट्रे है, मेडिसिन बैंक है या मेकअप का सामान जो ख़राब हो जाता है वहाँ आप रखने के लिए सेपरेट बॉक्स है। 3 बोतल होल्डर हैं, डिओड्राइज़र है, एक चीज़ की स्मेल दूसरे में नहीं जाएगी। वेज क्रिस्पियर सिस्टम है, बॉटम पे ड्राई वेजिटेबल बॉक्स है, नीचे जंग फ्री कर दिया है इन्होंने। इसके जो फीट हैं जेवी शीट के साथ जंग फ्री है, बहुत अच्छा साइज़ है। अल जन्नत इलेक्ट्रॉनिक्स जड़ावाला नया बाज़ार, तमाम मॉडल इसके अवेलेबल हैं। ये डिफरेंट कलर्स में अवेलेबल है। ये जो कलर आपको दिखा रहे हैं ये मिरर कलर है। तो प्लीज़ अल जन्नत इलेक्ट्रॉनिक्स आप विज़िट करें और रेफ्रिजरेटर के मॉडल्स चेक करें।